हाय फ्रेंड्स, इस वीडियो में ड्यूअल पावर सर्किट के बारे में जानेंगे कि ड्यूअल पावर सर्किट की वायरिंग किस तरह की जाती है। वायरिंग से पहले फ्रेंड्स इसकी ड्राइंग से समझने की कोशिश करते हैं। सबसे पहले हमारे पास ये मेन सर्किट ब्रेकर है 3 पोल का। यहाँ से हम 3 फेज सप्लाई हासिल करेंगे। मेन सर्किट ब्रेकर से सप्लाई मैग्नेट कॉन्टैक्टर को देंगे। मैग्नेट कॉन्टैक्टर के साथ थर्मल ओवरलोड रिले कनेक्ट की हुई है और थर्मल ओवरलोड रिले से सप्लाई जो है वो मोटर के टर्मिनल को देंगे। तो इसकी वायरिंग की तरफ आते हैं। ये हमारे पास मेन सर्किट ब्रेकर है और वहाँ से सप्लाई मैग्नेट कॉन्टैक्टर को दी हुई है और मैग्नेट कॉन्टैक्टर के साथ ये थर्मल ओवरलोड रिले कनेक्ट की हुई है और थर्मल ओवरलोड रिले से ये 3 फेज सप्लाई मोटर के टर्मिनल को दी हुई है। तो फ्रेंड्स, हमारा सर्किट कंप्लीट है। तो अब हम इसको ऑन करके देखते हैं। मेन सर्किट ब्रेकर को ऑन करते हैं और उसके बाद ऑन पुश बटन से इसको ऑन किया तो ये हमारा सर्किट जो है वो ऑन हो गया है। इंडिकेटर भी ऑन हो गया है ऑन का और मोटर भी जो है चल रही है। तो फ्रेंड्स, उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई हो तो लाइक और कमेंट करें और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें।